इस बार दो अलायंस हैं वो बात तो ठीक है लेकिन तीन तीन पार्टियों के हैं चुनाव के बाद संवैधानिक रूप से इस पर तो कोई रोक नहीं है कि कोई नया भी बन सकता है <laughs> देखिए इसके ऊपर अगर मैं कोई बात कहूं तो महाराष्ट्र का इतिहास ये बड़ा मजेदार रहा है ये बड़ा चुनौतीपूर्ण रहा है थोड़ी मजाकिया तौर पर मैं कहूं तो किसने किससे प्यार किया और किसके साथ शादी की इसका कोई भरोसा ही महाराष्ट्र में रहा नहीं है ये भी हम लोगों ने देखा है लेकिन अभी बैटल लाइन ड्रॉन अब वो परिस्थिति नहीं रही है अब खेमे बढ़ गए हैं कौरवों का खेमा उधर है पांडवों का खेमा इधर है पांडव पांडवों के साथ रहेंगे कौरव कौरवों के साथ रहेंगे बिल्कुल तो एक्चुअली देखिए महाराष्ट्र जैसा राज्य जहां स्थिरता एक मुद्दा एक वेव एक बड़ी डोमिनेंट पार्टी का माहौल बनाने की पूरी जमीन थी लेकिन उसमें इतना फ्रेगमेंटेशन एक तरफ छह पार्टियां उसके अलावा इस बार एक होता नॉर्मल इंडिपेंडेंट तो खड़े होते हैं रणनीति के तहत इंडिपेंडेंट खड़े करो वोट कटवाने वाले खड़े करो थ्रेशहोल्ड वोटर वोट परसेंटेज का बहुत नीचे ले आओ अत्यंत ही जटिल चुनाव है महाराष्ट्र का देखिए मैं तो आपको कहता हूँ अब ये मैं पार्टी के नेता के रूप में नहीं कह रहा हूँ मैं भी आपके जैसा बाहर से राजनीति को देखता हूँ तो मैं ये कह रहा हूँ इस बार आपको इंडिपेंडेंट खड़े करने की वगैरह जरूरत ही नहीं है मैंने जैसा कहा कि सारे हीरो ये पिक्चर में काम करना इसके लिए बाहर निकले और जो डायरेक्टर मिल जाए उसके अंडर काम करने को लोग तैयार है इसलिए लोग चुनाव लड़ना चाहते हैं इस पार्टी ने नहीं दिया तो उस पार्टी से लड़ेंगे उस पार्टी से नहीं दिया तो इस पार्टी से लड़ेंगे दोनों ने नहीं दिया तो इंडिपेंडेंट लड़ेंगे एक ये मानसिकता महाराष्ट्र में मुझे दिख रही है हालांकि ये मानसिकता कोई अच्छी है ऐसा मैं मानता नहीं हूं लेकिन अब जिस प्रकार की राजनीतिक संक्रमण अवस्था से हम जा रहे हैं मैं इसको एक स्थायी भाव नहीं मानता मैं इसको संक्रमण की अवस्था मानता हूं संक्रमण की अवस्था में इस प्रकार का मंथन होता है मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे मंथन के बाद ही कालचक्र एक स्थैर्य लाता है वो आएगा